अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उमर खत्ताब का जब दौर था और उनकी हुकूमत थी, जब एक घर से बच्चों की रोने की आवाज़ आती है तो उमर खत्ताब पूछते हैं कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। तो बच्चों ने कहा कि हमने 3 दिन से खाना नहीं खाया है। तो उमर खत्ताब जाते हैं और एक बोरी उठाते हैं। तो उनके साथ में जो नौकर था, उन्होंने कहा कि अच्छा मैं उठा लेता हूँ। तो उमर खत्ताब ने कहा कि क्या तू क़यामत के दिन मेरे गुनाह भी उठा लेगा। आय हाय। तो वो अनाज की बोरी लेकर आते हैं और उसे अनाज को वो पीसते हैं और उसकी रोटी बनाते हैं। तो वहाँ वो जो बच्चे की माँ थी, उन्होंने कहा कि मैं उमर खत्ताब का हश्र के दिन उनका गिरेबान पकड़ूंगी। तो उमर खत्ताब ज़ोर से रोने लगे और कहा नहीं नहीं, ऐसा मत करना। तो उसने कहा औरत ने कि तुम उमर खत्ताब का साथ दे रहे हो। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं। तो क्यों ले रहे हो, किस वजह से? तो उमर खत्ताब ने कहा कि मैं ही उमर खत्ताब हूँ, मैं ही उमर खत्ताब हूँ। और हर इंसान से गलती होती है और तौबा का दरवाज़ा हमेशा खुला है और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला है।